हाय फ्रेंड्स, ये स्पॉट वेल्डिंग मशीन है। अभी मैंने परचेज़ की है और इसके साथ दो प्रोब मिलते हैं। अब इसको हम टेस्ट करने जा रहे हैं, देखते हैं कैसे जो काम करती है। इसकी ये दो लीड है 100 एम्पियर की। इसको लगा दिए हैं और उसके बाद इसका जो है पावर केबल लगाते हैं। तो प्लग करेंगे अब। बहुत बढ़िया मशीन है ये। नहीं सकते।